What's up, guys? Welcome back to the channel. Welcome back to another video or another vlog. You can say this is going to be a short vlog. मतलब इसमें टाइम लैप्स वगैरह नहीं होगा. So this is a Honda City of a subscriber. इसमें सस्पेंशन साउंड है, ठीक है. क्लच हार्ड है, लेकिन क्लच का काम अभी हम नहीं करने वाले. मतलब कंपनी ने लिख के दिया था रिमार्क्स में क्लच हार्ड है, जो कि हाँ नॉर्मल से हार्ड हो गया, बट अभी चलेगा काफ़ी. ऐसा नहीं है कि इमीडिएट चेंज की रिक्वायरमेंट है. और इसकी जो फ़ैन मोटर है वो आवाज़ कर रही है, बेसिकली इधर राइट वन और द लेफ़्ट वन. तो वो चेक करते हैं. तो हीरा लाल जी एज यू कैन सी लग गए हैं. गाड़ी को चलाने में गड्ढों में बहुत ज़्यादा साउंड आ रही है सस्पेंशन में. मेजरली गुड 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 वो तब आती है जब यूजुअली शॉकर जो है वो वीक हो जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं. तो शॉकर माउंट तो मेरे हिसाब से इसमें डलेंगे ही, जो निकलेगा इसमें इशू. और बाकी देखते हैं कुछ और डलना है कि नहीं. लिंक रॉड, आर्म बुश और टाई रॉड एंड बॉल जॉइंट और समथिंग एल्स. तो इधर का टायर खुल गया है, इधर का खोल रहे हैं हीरा लाल जी. तो एक बार शॉकर खुल जाने देते हैं, सब कुछ नीचे आ जाने देते हैं, उसके बाद देखते हैं कि क्या क्या निकलता है और फिर उसके अकॉर्डिंगली सामान मंगाएंगे और काम शुरू करेंगे. सो गाइस हियर इट इज़. सामान खोल दिया है, ये पड़े हैं दोनों पंखे. तो इस वाली की जो फ़ैन मोटर है उसमें आवाज़ आ रही है. और ये पड़ा है शॉकर, लिंक रॉड, ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ. आर्म भी खोल दिया है, ये देखो. आर्म का जो बॉल जॉइंट है ये पूरी तरह से फट गया है और ये हार्ड भी इतना हो गया है कि कुछ कहने की हद नहीं. तो अगर सिर्फ ये बुश क्रैक होते ना, जो कि बुश भी इसके क्रैक हैं, ये देखो, तो सिर्फ बुश किट हम डाल सकते थे. लेकिन जब ये बॉल जॉइंट चले जाता है तो पूरी आर्म ही रिप्लेस करनी पड़ती है, ठीक है. शॉकर माउंट ये देखो, ये कंप्रेस हो गए हैं. लिंक रॉड ये भी, इसके भी बूट कट गए हैं, ये भी बहुत हार्ड हुई हुई है. ये देखो दोनों तरफ से बूट कट गए, ठीक है. ये देखो. और ये देखो शॉकर आपके सामने ही है, ये नीचे दबाया था और ऊपर सिर्फ इतना से ही आया, यहाँ तक दबता है ये भी ख़त्म पड़ा है. इसको दबाते हैं. एक तो ये बहुत इजीली दब रहा है, इतना इजीली ये दबना नहीं चाहिए. ये देखो, अब देखो ये ऊपर स्पीड देख रहे हो, ना के बराबर ऊपर उठ रहा है. तो सामान मंगाते हैं, एक बार क्लाइंट से बात करते हैं, उनसे अप्रूवल लेके सामान मंगाते हैं और फिर आगे का काम शुरू करेंगे. सो पीपल फाइनली होंडा सिटी का सामान आ गया है. मैं आपको दिखा देता हूँ. ये इसके कंट्रोल आर्म्स आ गए हैं. तो ये जेन्युइन होंडा है, बट बिकॉज ये जुगाड़ से आए हैं तो इसलिए इनका बॉक्स नहीं आया, बट दिस इज़ जेन्युइन होंडा. शॉकर माउंट ये रहे, अगेन जेन्युइन होंडा. दूसरा इसमें पड़ा है, ठीक है. ये रहे जंपिंग रॉड बुश, ये भी जेन्युइन है, ठीक है. और शॉकर हम मुनरो के डाल रहे हैं आफ्टर मार्केट, बिकॉज मेरी पर्सनल गाड़ी में भी यही डले हुए हैं, ये बहुत अच्छे चलते हैं. तो ये मुनरो के हैं. लिंक रॉड हम आफ्टर मार्केट डाल रहे हैं, ठीक है. और जो फ़ैन मोटर थी वो भी जेन्युइन आई है. ये रही देखो होंडा, ठीक है. इसकी फ़ैन मोटर ये उस्ताद जी लगा रहे हैं. बट दिखाना उस्ताद जी फ़ैन मोटर. ये देखो ये फ़ैन मोटर है, ये देखो डेंसो, मेड इन जापान. तो ये पुरानी रही, ये रही नहीं. तो इसको लगाते हैं और बाकी सारा सामान आपने देख ही लिया, सब फिट करते हैं और गाड़ी को रेडी करते हैं. 3 hours later. सो गाइस अपडेट ऑन द होंडा सिटी. सारा काम ऑलमोस्ट हो गया है, बस इधर की लिंक रॉड वगैरह लगनी है. फ़ैन मोटर भी लगा दी है, ये देखो ये लग गई नई मोटर. और जंपिंग रॉड के कुछ इसके गलत आ गए थे, वो अब दूसरे मंगाए हैं, जेन्युइन होंडा, ठीक है. बाकी काम चल ही रहा है, बस थोड़ा सा और ओके, गाड़ी विल बी रेडी. वॉशिंग करवाते हैं, फिर टेस्ट राइड लेके आएंगे पहले. सो पीपल फाइनली गाड़ी का काम कंप्लीट हो गया है. इसके कंप्रेसर बेरिंग में अभी भी आवाज़ है, बट वो भी क्लाइंट ने मना कर दिया कि अभी उसे छोड़ दो, बिकॉज उस केस में मतलब अगर बैरिंग भी चेंज करें तो लगभग 5,000 का खर्चा आएगा, क्योंकि दोनों बैरिंग बदलेंगे, प्लस लैथ वर्क, प्लस AC गैस, प्लस लेबर. एंड वो ना बैरिंग जो है कंप्रेसर की गर्दन में होता है, तो उससे कंप्रेसर की जो नेक होती है, कॉलर होता है, वो टूटने का भी डर होता है. तो वो मैंने उनको बता दिया कि वो रिस्क रहता है, वो अगर आप उठाने के लिए तैयार हो
तो वो चेंज होगा, नहीं तो फिर क्योंकि कंपनी में तो इस प्रॉब्लम के लिए पूरा कंप्रेसर ही चेंज करते हैं, तो लास्ट ऑप्शन बचता है कि पूरा कंप्रेसर बदलो। तो वो उन्होंने अभी रहन दिया है, गाड़ी वैसे रेडी है। एक बार टेस्ट राइड अभी तो मैं कर आया हूँ, कोई आवाज़ नहीं है, एक और अभी करने जाऊँगा। प्लस एक इशू और आ रहा था, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखो ये स्पीकर है, आई थिंक ये बैक सेंसर का है, तो ये लटका हुआ था, तो ये ना यहाँ पे यहाँ अटकाया हुआ था किसी ने यहाँ, तो ये टक टक बज रहा था। तो हमने सोचा नंबर प्लेट की बात है, बट टर्न्स आउट इसकी बात है। हीरा लाल जी को मैंने डिक्कियाँ बिठाया एंड अब ये चिपका दिए, तो वो आवाज़ भी बंद हो गई है। बाकी एक बार मैं इसको दोबारा चला के आता हूँ थोड़ी हाई स्पीड पे, ताकि पता लग जाए कि अलाइनमेंट वगैरह सब ओके है। वैसे क्योंकि स्टीयरिंग का कोई काम अभी किया नहीं है, बट स्टिल जब आर्म्स जलती हैं, शॉकर जलते हैं, तो अलाइनमेंट कई बार आउट हो जाती है। तो मैं इसका एक बार दोबारा चला के आता हूँ एंड उसके बाद रेडी करवा के आपको बताता हूँ इसका टोटल बिल कितना बना। ओके गाइस, सो मैं टेस्ट राइड करके आ गया हूँ गाड़ी की। गाड़ी बढ़िया चल रही है, अलाइनमेंट इज़ ओके। एंड कुछ लोग पूछते हैं गाड़ी कितनी चली हुई है, सो इट इज़ 1,12,377 किलोमीटर गाड़ी चली हुई है। ठीक है, अब इसका जो नेक्स्ट काम होगा वो एक प्रॉब्ली इसका जो कंप्रेसर बैरिंग आवाज़ कर रहा है उसका काम होगा, और एक इसका क्लच हार्ड हो गया है, नॉर्मल से मतलब काफ़ी हार्ड है, बट अभी ठीक है, चलने लायक है। तो नेक्स्ट काम जो होगा वो क्लच का होगा। अभी इसलिए नहीं किया क्योंकि अभी और चल सकता है। तो थोड़ी देर में आपको बताता हूँ कि इसका टोटल बिल कितना बना है। तो पीपल फाइनली होंडा सिटी जो है वो जा चुकी है। इसका जो टोटल बिल बना था दैट वाज 22,000 रुपीज़, इंक्लूडिंग एवरीथिंग, द लेबर, द शॉकर, द आर्म, लिंक रॉड, जंपिंग रॉड बस, शॉकर माउंट एंड फैन मोटर, और भी कुछ लगा हो तो मुझे भी याद नहीं है। So total bill was 22,000 all inclusive. So that's pretty much it for this video. We'll catch you in the next one. Till then, take care. Peace out. Come on, get that money.